28 नवंबर 1961 में जब दो इटालियन भाइयों ने अपने स्पेस ऑब्जर्वेटरी से काफ़ी अनयूजुअल सा साउंड रिकॉर्ड किया था और उस साउंड में एक महिला स्पेस से कुछ बोलना चाह रही थी, हॉट हॉट ऑक्सीजन ऑक्सीजन। पहले तो उनको लगा कि ये कोई एयरक्राफ्ट इमरजेंसी है। नासा और अन्य स्पेस एजेंसीज को इसके बारे में इन्फॉर्म कर दिया, लेकिन झटका तो तब लगता है जब नासा और अन्य स्पेस एजेंसीज बोलते हैं हम लोगों ने किसी भी वोमेन एस्ट्रोनॉमर को स्पेस में भेजा ही नहीं था। तो भला ये आवाज़ किसका था? ये आज तक एक मिस्ट्री बन के रह गया है और ये है उस महिला का रियल रिकॉर्डिंग जो स्पेस से आ रहा था।